कहीं जाते वक्त छींक आ जाए, लोग फौरन बोलते हैं रुक जा भाई। अब आप सोचते होंगे ये कौन सा देसी अंधविश्वास है, तो सुनिए। कहते हैं छींक कोई मामूली हवा का झोंका नहीं, ये आपके ब्रेन का वार्निंग अलार्म है। साइंस कहता है छींक आते ही पूरे 0.2 सेकंड तक दिमाग की फोकस पावर आधी हो जाती है, मतलब आपके दिमाग की बैटरी लो हो जाती है। जरा सोचिए, अगर ऐसे टाइम पे रोड क्रॉस कर लिया तो रिस्क डबल, एक्सीडेंट का प्रोबेबिलिटी 2 गुना हो जाती है। और सुनो लॉजिक भी, छींक एक सेकेंडरी रिलैक्स है जो बताता है भाई आसपास का माहौल थोड़ा गड़बड़ हो सकता है। तो अगली बार छींक आए सीधे सुपरस्टार बनने मत दौड़ना, 1 सेकंड रुको, सांस लो, सोचो, फिर अपनी मस्त चाल से आगे बढ़ो।